नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे बच्चों की सर्दी खांसी और कफ संबंधित समस्याओं की, और आपको बताएंगे इनके बेहद असरकारी घरेलू उपाय जिनकी मदद से आप बदलते मौसम में, विशेषकर सर्दियों के मौसम में बच्चों को सर्दी खांसी और कफ की समस्याओं से सुरक्षित रख पाएंगे। यदि आपके बच्चे इस समस्या से पीड़ित हो भी जाते हैं तो भी आप आसानी से घर पर ही उनका इलाज कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करें आज का वीडियो। सबसे पहले जो भी मित्र आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं उन सभी से निवेदन करना चाहता हूं। दोस्तों, आप यहां पर एक लाल बटन देख रहे हैं जिस पर लिखा हुआ है सदस्यता ले। इस बटन को दबा करके आप हमारी सदस्यता जरूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, रोज हमारे वीडियो देख पाए, उनसे फायदा भी उठा पाए। आज के वीडियो में हम बात कर रहे हैं बच्चों की सर्दी खांसी की। दोस्तों, इसके लिए एक बहुत अच्छा उपाय है गुड़ पट्टी, जिसको मूंगफली और गुड़ में बनी हुई एक पट्टी, चिक्की भी बोला जाता है। ये आप पूरे मौसम में बच्चों को खिलाएं। तिल की जो पट्टी आती है वो भी खिला सकते हैं। यदि आप नियमित तौर पर इन दोनों को खिलाते हैं तो बच्चों को सर्दी खांसी की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होगी इस मौसम में। बस इतना ध्यान रखें, रोज कम से कम आपको एक गुड़ पट्टी बच्चों को खिलानी है। ये बहुत पुराना लेकिन बहुत सर्दिया उपाय है, जरूर करें बच्चों को। यदि आपके बच्चे बार बार इस समस्या से पीड़ित होते हैं तो पुराने समय से गुड़ पट्टी हमारे जो दादी नानी वगैरह हैं वो घरों में खिलाती आई है सभी को, केवल ना बच्चों को बल्कि बड़ों को भी ये खिलाई जाती है। इसीलिए खिलाई जाती है कि इसकी वजह से बच्चों को कभी भी कफ संबंधित समस्याएं नहीं होती है। इसके सिवा आप और भी कुछ घरेलू नुस्खे इस्तेमाल कर सकते हैं जो ग्रसित हो जाने के बाद, जो बच्चों को सर्दी हो जाने के बाद आप उपयोग करेंगे तो ये उनकी सर्दी को पूरी तरीके से खत्म कर पाएंगे। सबसे पहली चीज तो पुदीने का तेल। पुदीने का तेल जो है कफ की समस्याओं के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होता है। बच्चों का जो छाती में कफ जम जाता है उसको निकालने के लिए बहुत ज्यादा उपयोग किया जाता है, तो आप भी इसका उपयोग करें। इसके जो तेल है उसकी गर्म पानी में 1-2 बूंद डालकर और उसको बच्चे को भाप लेने के लिए कहें। बच्चा भाप लेता है दिन में 2-3 बार भी, यदि बच्चा भाप लेता है तो ज्यादा से ज्यादा 48 घंटे के अंदर उसका कफ पूरी तरीके से गल जाएगा और आसानी से बिल्कुल निकल जाएगा, कोई खांसी वगैरह की दिक्कत नहीं होगी। इसके अलावा तिल के तेल में 1 कली लहसुन की डालकर उसको तेज आंच पर गर्म करें। जब ये तेल गुनगुना रह जाए तब बच्चे की पीठ पर इससे दिन में 2-3 बार, विशेषकर रात को सोने से पहले बच्चे की मसाज कर दें पीठ की। कफ को गलाने में ये भी एक लाजवाब नुस्खा है। इसके अलावा लहसुन की 1 कली को अजवाइन के साथ भून लीजिए, बगैर तेल के भूनना है, इस चीज का ध्यान रखें। कपड़े में बांधकर, मलमल का कपड़ा ले तो ज्यादा फायदा करेगा, बांधकर बच्चे को सूंघने के लिए दीजिए। बंद नाक की तकलीफ होने पर, बच्चों में ये तकलीफ रात को बहुत ज्यादा होती है तो रात को आप ये उपाय कर सकते हैं। सेकेंडों में बच्चे की बंद नाक खुल जाएगी और साथ ही छाती में जमा कफ भी इसके प्रयोग से आसानी से निकलने लगता है। अक्सर जिन बच्चों को ये समस्या हो जाती है या होती रहती है बचपन से ही, जिनको सर्दी खांसी की प्रॉब्लम होती है, उन बच्चों के लिए आंवला और गिलोय का जूस मात्र 2-2 टेबल स्पून मिला करके बच्चे को पिलाएं। इसको पिलाने से, यदि आप सर्दियों के शुरू से ही पिलाने लगते हैं तो किसी भी प्रकार की सर्दी खांसी कफ की समस्या पूरे ठंड के मौसम में नहीं होगी और इसकी वजह से उनके इम्यूनिटी भी बढ़ती है, तो आप इसका प्रयोग जरूर करें। इसके अलावा आधे कप पानी में थोड़ी सी मुलेठी बहुत ज्यादा फायदेमंद चीज है, विशेषकर थ्रोट इन्फेक्शन के लिए, कफ के इन्फेक्शन के लिए, तो ये आप चूसने के लिए भी दे सकते हैं। बड़ों को, बच्चों को बहुत ज्यादा इससे फायदा मिलता है। बच्चों के लिए थोड़ी सी मुलेठी पानी में, आधे कप पानी में डाल करके उसको उबालें। जब पानी आधा रह जाए, लगभग 3-4 टेबल स्पून के लगभग, तब इसमें 1 चुटकी दालचीनी पाउडर डालकर गुनगुना बच्चे को पीने को दीजिए। दिन में 2-3 बार पिला दें। कितना ही तेज सर्दी खांसी की प्रॉब्लम होगी, पहले ही दिन आपको छुटकारा मिल जाएगा। तुलसी के पत्ते और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा 1 कप पानी में उबालकर, जब पानी आधा रह जाए
थोड़ी मात्रा में शहद मिला दें, बच्चों को टेस्टी लगने लगेगा। ये भी आप दिन में 1-2 बार दीजिए। कफ निकालने के लिए बेहद आसान लेकिन लाजवाब नुस्खा है। इसके सिवा दिन में 2-3 बार आप तुलसी की पत्तियों को भी दे सकते हैं खाने के लिए। यदि बच्चे ना खा पाए तो थोड़ा सा रस दे सकते हैं उनको। हल्के गर्म पानी में 2-3 बूंद तुलसी का रस डालकर दे दें तो भी कफ बहुत आसानी से निकलने लगता है। ये कुछ बेहद सरल और कामयाब घरेलू उपाय है बच्चों की सर्दी खांसी के लिए। यदि आपके भी बच्चे कभी इससे ग्रसित हो इस मौसम में तो जरूर इनका उपयोग करें। साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इन उपाय से फायदा उठा पाएं और अपने बच्चों को घर पर ही ठीक कर पाएं। तो दोस्तों ये थे आज का हमारा वीडियो। अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें, अच्छा नहीं लगा हो तो डिसलाइक करना बिल्कुल न भूलें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।